हेलो दोस्तों, आज हम जानेंगे बेनाड्रिल सिरप के बारे में। ये डॉक्टर के पर्ची में मिलने वाला दवाई है। बहुत ज्यादा कफ के कारण अगर किसी व्यक्ति को बहुत ज्यादा परेशानी होती है तो ये परेशान करने वाला हो सकता है। बेनाड्रिल सिरप से गाढ़े बलगम को पतला करने में मदद करता है और इसके चिपचिपेपन को कम करता है, जिससे खांसी को बाहर निकलने में आसानी होती है। इससे हवा अंदर लेना और बाहर निकलना आसान हो जाता है। ये सभी प्रकार के खांसी में कारगर साबित होता है। यह अत्यंत प्रभावकारी दवाई है। इसको खाने के बाद सुबह शाम उम्र के हिसाब से लेना चाहिए। धन्यवाद।